कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कहो कि मैं सुबह के मालिक की पनाह मांगता हूँ मिन शर्रि मा खलक, हर चीज की बुराई से जो उसने पैदा की, व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, और शबे तारीख की बुराई से जब उसका अंधेरा छा जाए, व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द, और गंडों पर पढ़ पढ़ कर फूंकने वालियों की बुराई से, व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, और हसद करने वाले की बुराई से जब